Good morning, students. Standard 11. Myself, Vatthumi from Ma Ashapura Vidya Sankul. Standard 11. Subject is state, and we will start the first chapter, collection of data. इस चैप्टर में स्टेटिस्टिक जो है उसका ओरिजिन कैसे हुआ, उसको एस्टैब्लिश किसने किया, हु इज द फाउंडर, हु इज द फादर ऑफ स्टेटिस्टिक, स्टेटिस्टिक जो वर्ड है वो कहाँ से आया है, वो सारी बेसिक नॉलेज कहाँ से उसका ओरिजिन हुआ और ग्रोथ कैसे हुआ स्टेटिस्टिक का, उसकी सारी इंफॉर्मेशन ये फर्स्ट चैप्टर में दी गई है, जो कि बेसिक है स्टेट को जानने के लिए. अब स्टार्ट करते हैं 1.1 ओरिजिन एंड ग्रोथ ऑफ स्टेटिस्टिक. इंडियन कंट्रीब्यूशन इन अ फील्ड ऑफ स्टेटिस्टिक हैज बीन क्वाइट सिग्निफिकेंट फ्रॉम द टाइम ऑफ मौर्य एम्पायर. द बुक आइन ए अकबरी रिटन बाय अबू फजल ड्यूरिंग द टाइम ऑफ मुगल एम्पायर. अकबर ऑल्सो मेंशन हाईली डेवलप्ड स्टेटिस्टिकल सिस्टम फॉर द एडमिनिस्ट्रेटिव एंड रेवेन्यू सर्विस ऑफ द मुगल एम्पायर. मुगल अकबर भी यूज करा था स्टेटिस्टिक को अपने एम्पायर में. The German word statistic was first used by Gottfried Eschenbach in 1949 for analysis of data about the state. सबसे पहले ये जो word है वो use किया है Gottfried Eschenbach. ये one marks या तो NCQ में पूछा जा सकता है short जो information है IMP है for the NCQ and one marks question. The German word statistic first used by Gottfried Eschenbach in 1749 for the analysis of data about the state. The contribution of statistics prior to 1750 were based mainly on the examples of data analysis without any use of explicit probabilistic idea. By 18th century, the term statistical was used for systematic collection of data by states. States में जो data collection होता है systematic करने के लिए state used होता है. Statistics was formally introduced in Encyclopedia Britannica in 1797. The initial results of probability theory were found in the 17th and 18th centuries, whose two giants were Laplace and Gauss. दो जो giant थे, दो जो statistician थे, उन्होंने इसको introduce किया है, which are Laplace and Gauss. The first statistical body, the Royal Statistical Society, was founded in 1834 in London. The advanced field of statistics was developed in the late 19th century and early 20th century. Galton and Carl Pearson used mathematical statistics in science, industry and politics. Carl Pearson ne aur Galton ne use kiya tha statisticals ko in science, industry and politics. Carl Pearson was the founder of mathematical statistics. Most IMP question, who is the founder of mathematical statistics? Carl Pearson is the founder of mathematical statistics. He founded the Advanced Statistical Laboratory in England in 1911, the world's first university statistics department at University College London. In 1910 and 1920, Gossett and Fisher initiated to develop modern statistical science for the data having small samples. Fisher applied statistics to a variety of diversified fields such as genetics, biometrics, psychology, education, agriculture, etc. He is well known as father of statistics. Founder of statistics is Carl Pearson and father of statistics is Fisher. Growth of statistics in India. The Indian Statistical Institute (ISI) was founded by well-known Indian statistician P.C. Mahalanobis in 1931 at Kolkata. India में ISI यानी कि Indian Statistical Institute को found किया, उसको establish किया well-known Indian statistician P.C. Mahalanobis ने in 1931 and where? Kolkata. He started the first postgraduate course in statistics at Kolkata University in 1941. The government had approved national sample survey proposed by Mahalanobis in 1950 and the first round of data collection took place in October 1950. ये जो सारी information है, वो related है India. India में statistics का growth कब हुआ,
कब इंस्टीट्यूट को एस्टेब्लिश किया गया, कब यूनिवर्सिटी में स्टेटिस्टिक्स रिलेटेड कोर्स को परमिशन मिली। अब स्टेटिस्टिक्स इज द साइंस विच डील्स विद द कलेक्शन एनालिसिस एंड इंटरप्रिटेशन ऑफ न्यूमेरिकल डेटा। न्यूमेरिकल डेटा यानी कि जिसको हम नंबर्स में काउंट कर सके, जिसको हम नंबर्स में डिस्क्राइब कर सके, ऐसे डेटा को कलेक्ट करना, फिर उसके ऊपर एनालिसिस करना एंड फिर उसको क्या करना, इंटरप्रेट करना, वो है स्टेटिस्टिक्स। नाउअडेज स्टेटिस्टिक्स इज नॉट ओनली यूजफुल फॉर क्वांटिटेटिव डेटा बट ऑल्सो फॉर क्वालिटेटिव डेटा एंड कंसिडर्ड एज इंटरप्रेट पार्ट ऑफ साइंटिफिक मेथड। सिर्फ न्यूमेरिकल डेटा नहीं, क्वालिटेटिव डेटा को भी अब स्टेटिस्टिक में कैलकुलेट किया जाता है। उसके बाद है क्वालिटेटिव डेटा एंड क्वांटिटेटिव डेटा। इन स्टेटिस्टिक्स अ ग्रुप ऑफ ऑल द यूनिट्स अंडर स्टडी इज कॉल्ड पॉपुलेशन। फॉर एग्जांपल, टू स्टडी द स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग ऑफ वर्कर ऑफ अ फैक्ट्री, अ ग्रुप ऑफ ऑल द वर्कर्स ऑफ द फैक्ट्री बिकम अ पॉपुलेशन फॉर दिस स्टडी। सपोज की कोई एक कंपनी है जिसमें वर्कर है, उसकी कॉस्ट ऑफ लिविंग हमें फाइंड करनी है, तो कंपनी में जितने भी वर्कर हैं हम उन सभी की स्टडी करेंगे, तो जो ग्रुप ऑफ वर्कर है उसको हम बोलते हैं पॉपुलेशन। द नंबर ऑफ टोटल यूनिट्स कंटेंड इन अ पॉपुलेशन इज कॉल्ड साइज ऑफ द पॉपुलेशन। अब जो टोटल वर्कर्स है उसको हम बोलते हैं पॉपुलेशन, लेकिन उसमें से हम कुछ सैंपल ले लें तो उसको हम बोलते हैं सैंपल। साइज ऑफ पॉपुलेशन इज द टोटल नंबर ऑफ यूनिट ऑफ द पॉपुलेशन इज डिफाइंड से एन। टोटल नंबर को बोलते हैं हम एन। द यूनिट ऑफ द पॉपुलेशन और अ सैंपल वर्सेस डिफरेंट टाइप ऑफ कैरेक्टरिस्टिक्स। अब सपोज की कोई एक कंपनी है उसमें 1000 वर्कर है। अब 1000 वर्कर की एक एक की अगर हम कॉस्ट ऑफ लिविंग फाइंड करने जाए, उसके बदले हम क्या करते हैं, 1000 में से 100 वर्कर है उसको हम कंसिडर करते हैं सैंपल, और 100 वर्कर की कॉस्ट ऑफ लिविंग फाइंड करते हैं, तो जो 1000 है उसको बोलते हैं पॉपुलेशन, 100 जो है उसको बोलते हैं हम सैंपल। इफ द वेरिएबल कैरेक्टरिस्टिक इज नॉन न्यूमेरिक देन इट इज कॉल्ड क्वालिटेटिव वेरिएबल। अगर कोई ऐसे वेरिएबल है जिसके कैरेक्टरिस्टिक है नॉन न्यूमेरिक, जिसको हम नंबर में काउंट नहीं कर सकते, उसको बोलते हैं क्वालिटेटिव डेटा। वी शैल कॉल सच क्वालिटेटिव कैरेक्टरिस्टिक्स एज एन एट्रीब्यूट। द कलेक्शन ऑफ ऑब्जर्वेशन ऑन द एट्रीब्यूट इज कॉल्ड क्वालिटेटिव डेटा। इफ द वेरिएबल कैरेक्टरिस्टिक इज न्यूमेरिकल देन इट इज कॉल्ड न्यूमेरिक वेरिएबल। अगर जो डेटा हम कलेक्ट कर रहे हैं उसका कैरेक्टरिस्टिक न्यूमेरिक है, यानी कि हम नंबर में काउंट कर सकते हैं, तो उस डेटा को बोलते हैं क्वांटिटेटिव डेटा। क्वालिटेटिव इज नॉन न्यूमेरिक एज वेल एज क्वांटिटेटिव इज न्यूमेरिक। इन द अबोव एग्जांपल द डेटा रिलेटेड टू एट्रीब्यूट्स लाइक जेंडर ऑफ वर्कर देयर एजुकेशन लेवल इज कॉल्ड क्वालिटेटिव डेटा। जेंडर ऑफ वर्कर या फिर ऑनेस्टी या फिर उसकी स्किल, ऐसे जो भी कैरेक्टरिस्टिक है उसको बोलते हैं क्वालिटेटिव डेटा। और नंबर ऑफ वर्कर है, मंथली इनकम ऑफ वर्कर है, उसकी एज है जिसको हम नंबर में डिस्क्राइब कर सकते हैं, उसको बोलते हैं क्वांटिटेटिव डेटा। दस विशेष से द क्वालिटेटिव कैरेक्टरिस्टिक सिंपली कैन बी ऑब्जर्व बट कैन नॉट बी मेजर्ड ऑन स्केल। While the quantitative characteristic can be measured on scale, for example, income in rupees, age in years, etc. Other example could be income related to characteristic like religion, vegetarian or non-vegetarian, educational level, etc. called qualitative data. Now, clear what is quantitative data and what is qualitative data. जिसको नंबर में मेजर कर सकते हैं उसको बोलते हैं क्वांटिटेटिव डेटा, जिसको नंबर में मेजर नहीं कर सकते उसको बोलते हैं क्वालिटेटिव डेटा। नेक्स्ट इज प्राइमरी एंड सेकेंडरी डेटा। द डेटा ऑब्टेन बाय एनी स्टैटिस्टिकल इंक्वायरी मस्ट बी करेक्ट एंड प्रॉपर, अदरवाइज नो यूजफुल एंड वैलिड कंक्लूजन कैन बी ड्रॉन। जो भी डेटा हम कलेक्ट कर रहे हैं कोई भी इंफॉर्मेशन कोई भी सर्वे के लिए, वो क्या होना चाहिए, करेक्ट एंड प्रॉपर। द डेटा कैन बी प्राइमरी डेटा और सेकेंडरी डेटा। फर्स्ट इज प्राइमरी डेटा। The data originally collected by any authorized agency or investigator for the first time are called primary data.
कोई भी इन्वेस्टिगेटर है, कोई भी कंपनी है जो डेटा कलेक्ट कर रही है फॉर द फर्स्ट टाइम, उसको बोलते हैं प्राइमरी डेटा। फॉर एग्जाम्पल द डेटा कलेक्टेड बाई NSSO नेशनल सैंपल सर्वे ऑर्गेनाइजेशन, द डेटा ऑफ पॉपुलेशन सेंसस ऑफ इंडिया, द डेटा रिलेटिंग टू डेथ रेट एंड बर्थ रेट इन द इंडिया पब्लिश्ड बाय ऑफिस ऑफ द रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया न्यू दिल्ली आर फॉर प्राइमरी डेटा। यानी कि ये सारे जो डेटा है उसको फर्स्ट टाइम कोई भी कंपनी है वो कलेक्ट कर रही है पीपल के पास जा जाके उन्हें पूछ के उसके पास से इंफॉर्मेशन निकालेगी और फिर पब्लिश करेगी जो भी उसका न्यूज़पेपर या तो फिर डॉक्यूमेंट्री होगा उसमें। कलेक्ट भी फर्स्ट टाइम करेगी और फिर उसको पब्लिश करेगी। तो फर्स्ट टाइम जो भी डेटा कलेक्ट होता है उसको बोलते हैं प्राइमरी डेटा। जैसे एवरी ईयर क्या होता है हमारा इंडिया में सारे पीपल्स की पॉपुलेशन को काउंट किया जाता है, तो ये एग्जाम्पल है प्राइमरी डेटा का। नेक्स्ट इज सेकेंडरी डेटा। व्हेन एन इन्वेस्टिगेटर और एजेंसी यूजेस द डेटा ऑलरेडी कलेक्टेड बाय एनी अदर एजेंसी और इन्वेस्टिगेटर देन सच डेटा बिकम्स सेकेंडरी डेटा फॉर द यूजर। अब कुछ इन्वेस्टिगेटर और एजेंसी ऐसी है जो डेटा को रीयूज करती है, यानी कि प्राइमरी डेटा जिसने भी कलेक्ट किया है उस डेटा को यूज करके वो क्या करेगी सेकेंडरी डेटा बनाएगी। तो ये जो डेटा होगा उसको बोलते हैं सेकेंडरी डेटा। ऑलरेडी जो अदर एजेंसी और अदर इन्वेस्टिगेटर ने डेटा कलेक्ट कर लिया है उस डेटा को यूज करके नया डेटा बनाएगी जिसको बोलते हैं सेकेंडरी डेटा। फॉर एग्जाम्पल द डेटा रिगार्डिंग बर्थ रेट एंड डेथ रेट इन इंडिया पब्लिश बाय ऑफिस एंड रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया न्यू दिल्ली आर रिप्रोड्यूस्ड बाय UNO यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन इन UN स्टेटिस्टिक एब्स्ट्रैक्ट। फॉर UNO द डेटा बिकम्स सेकेंडरी डेटा। UNO जो है न्यू दिल्ली को रीयूज कर रहा है द डेटा विच इज कलेक्टेड बाय इंडियन विच इज कलेक्टेड बाय रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया, उसको रीयूज करके नया डेटा बनेगी। तो UNO के लिए जो रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया का इंफॉर्मेशन है उसका जो डेटा है वो होगा सेकेंडरी डेटा। द डेटा कलेक्टेड बाय एन एजेंसी रिगार्डिंग सम इंडस्ट्रीज ऑफ गुजरात विच आर लेटर यूज बाय अ रिसर्च स्टूडेंट फॉर स्टेटिस्टिकल एनालिसिस बिकम सेकेंडरी डेटा फॉर द रिसर्च स्टूडेंट। गुजरात के किसी स्टेट में कोई भी किसी इंडस्ट्री में जो डेटा ऑलरेडी कलेक्ट कर लिया है उसको कोई स्टूडेंट्स की जो स्टेटिस्टिकल सर्वे में वो डेटा यूज कर रहा है तो वो स्टूडेंट्स के लिए जो डेटा गुजरात ने कलेक्ट किया है वो होगा सेकेंडरी डेटा। सो आई होप आपको अभी तक जो हमने पढ़ा वो समझ में आ गया है व्हाट इज। अब जो स्टेटिस्टिक का ओरिजिन क्या है, ग्रोथ क्या है, फिर क्वालिटेटिव एंड क्वान्टिटेटिव डेटा क्या है, फाउंडर एंड फादर ऑफ स्टेटिस्टिक्स कौन कौन है, उसके बाद सेकेंडरी डेटा और प्राइमरी डेटा दो क्या इंफॉर्मेशन है वो हमने आज इस वीडियो में पढ़ा है। नेक्स्ट वीडियो में मेथड्स ऑफ कलेक्टिंग प्राइमरी डेटा एंड सेकेंडरी डेटा और दोनों के बीच का डिफरेंस जो है वो हम स्टडी करेंगे। आज इस वीडियो में इतना ही, फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए टेक केयर एंड हैव अ नाइस।